एक छोटे से गांव में राहुल नाम का एक लड़का रहता था। वह बहुत दयालु और खुशमिजाज था। एक दिन स्कूल से लौटते समय राहुल को रास्ते में एक छोटा सा घायल कुत्ता मिला। वह कुत्ता कांप रहा था और बहुत डरा हुआ था। राहुल को उस पर दया आ गई। उसने धीरे से उसे उठाया और अपने घर ले आया। उसने उसका नाम शेरू रख दिया। राहुल ने शेरू के घाव साफ किए और उसे दूध रोटी खिलाई। कुछ ही दिनों में शेरू बिल्कुल ठीक हो गया। अब शेरू रोज राहुल के साथ स्कूल तक जाता और बाहर बैठकर उसका इंतजार करता। गांव के लोग उनकी दोस्ती देखकर खुश होते थे। एक दिन जब राहुल खेतों के पास खेल रहा था, वह अचानक फिसलकर एक गड्ढे में गिर गया। वह जोर से मदद के लिए चिल्लाने लगा। शेरू ने तुरंत भौंकना शुरू किया और गांव वालों को वहां ले आया। लोगों ने राहुल को सुरक्षित बाहर निकाल लिया। उस दिन सबको समझ आ गया कि शेरू सिर्फ एक कुत्ता नहीं, बल्कि सच्चा दोस्त है। राहुल ने शेरू को गले लगाया और कहा, तुम मेरे सबसे